6 दादी माँ के नुस्खे यानी कि होम रेमेडीज फॉर कंट्रोलिंग कफ. Number 1, spoonful of honey which has antimicrobial properties. Second, one of the most popular traditional remedy, ginger, which has anti-inflammatory properties. Third is turmeric और उसके अंदर प्रेजेंट curcumin जिसकी anti-inflammatory properties होती हैं. इसे आप golden milk के फॉर्म में ले सकते हो, कफ में बहुत हेल्प करता है. फोर्थ, पेपरमिंट या फिर पुदीना जो कि थ्रोट को बहुत ही अच्छे से हील करता है. फिफ्थ इज जैगरी जिसकी एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज होती हैं. ये कंजेशन और थ्रोट को बहुत ही सूद करता है. एंड सिक्स्थ, टेकिंग अ स्टीम. अगर आपको कफ या फिर कोल्ड है तो स्टीम लेने से आपको बहुत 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 हेल्प मिलती है.